हम लोगों के घर के साइड 3 से 4 दिनों से जोरदार बारिश हो रही है, तो हम सोचे क्यों न कुछ गर्मा गर्म चटपटा और तीखा सा कुछ बनाया जाए। तो आज हम बनाएंगे चिकन पकोड़ा। तो सबसे पहले चिकन में डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, घर के कुछ बेसिक मसाले, कॉर्नफ्लोर, धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता, सभी को मिलाकर 1 घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसे मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे और फिर से हम उसे मीडियम फ्लेम में फिर से फ्राई कर लेंगे ताकि ये क्रिस्पी बने। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।